Yes, we are talking about the OnePlus 11, जो कि मार्केट में आ चुका है। हमें पता चला कि इसकी डिस्प्ले जितना रियल लाइफ में इंप्रेसिव है, उतना ही बेंचमार्क टेस्टिंग में भी अच्छी है। नॉर्मल यूज में फोन की ब्राइटनेस करीब 880 निट्स के आसपास मैक्स आउट होती है, मेकिंग द OnePlus 11 अ फोन विद वन ऑफ द मोस्ट कलर एक्यूरेट पैनल्स वी हैव टेस्टेड इन द रीसेंट पास्ट। हे गाइस, वेलकम बैक। मैं हूं सुशांत अलवार एंड यू आर वॉचिंग डिजिट, योर वन स्टॉप शॉप फॉर ऑल द लेटेस्ट टेक न्यूज, गैजेट रिव्यूज एंड मोर। आज हम आपके लिए लाए हैं एक नया तड़कता भड़कता फ्लैगशिप फॉर रिव्यू। Yes, we are talking about the OnePlus 11, जो कि मार्केट में आ चुका है with some really impressive software based features and even more impressive hardware under the hood. वैसे इस हार्डवेयर के बारे में हमने काफी इन डेप्थ बात की है in our detailed gaming review of the OnePlus 11. But before you decide to leave me to watch this other video, let me tell you what we're doing in this one. So guys, आज हम इस वीडियो में OnePlus 11 की डिस्प्ले परफॉर्मेंस में थोड़ा डीप डाइव करेंगे और आपको बताएंगे इस फोन की डिस्प्ले के बारे में एंड हाउ इट मेक्स द OnePlus 11 अमंग द बेस्ट फोन्स टू प्ले गेम्स एंड वॉच मूवीज एंड शोज ऑन। बट इससे पहले कि मैं आपको इसकी परफॉर्मेंस के बारे में बताऊं, लेट मी फर्स्ट गिव यू अ ब्रीफ आइडिया अबाउट द हार्डवेयर दैट्स रिस्पॉन्सिबल फॉर ब्रिंगिंग टू लाइफ सम क्रेजी विजुअल एक्सपीरियंसेस ऑन द OnePlus डिवाइस। तो OnePlus 11 पे हमें मिलता है एक बड़ा सा 6.7 इंच क्वाड एचडी प्लस एमोलेड पैनल, जिसमें 120 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट का सपोर्ट भी है। ये एक ट्रू LTPO3 पैनल है, विच मींस ये डिस्प्ले काफी एफिशिएंटली डिफरेंट रिफ्रेश टॉप्स के बीच डायनामिकली स्विच कर सकता है, विच प्राइमरली मींस टू थिंग्स। पहला, द फोन कैन इफेक्टिवली हैंडल द रिफ्रेश रेट फॉर द कॉन्टेंट बींग कंज्यूम्ड ऑन द पैनल With refresh stops ranging from 1 Hz to 120 Hz. Plus, ये switching भी काफी smoothly होती है with almost no delay between the refresh stops, helping improve the experience of browsing the internet or just generally switching between applications on the phone seamlessly. दूसरा major benefit of using this true LTPO3 panel is that इसकी काफी energy saving होती है, जो कि guys as we know is always a welcome move, no matter how big a battery you have hidden inside your phone's shell. इसके साथ आपको OnePlus 11 के अंदर Dolby Vision और HDR10 Plus सपोर्ट भी मिलता है, जिससे फोन अपने आप इस डिस्प्ले पे चल रहे सपोर्टेड कंटेंट को फ्रेम बाय फ्रेम कलर और ब्राइटनेस के लिए मैनेज करता है टू गिव यू वेरी इमर्सिव एंड विजुअली प्लीजिंग एक्सपीरियंस व्हाइल वॉचिंग मूवीज एंड शोज ऑन इट। एंड डिड आई फॉरगेट टू मेंशन, ये एक 10-bit कलर पैनल है, जिससे आपको अपने फोन की डिस्प्ले पे 1 billion से ज्यादा कलर्स का वाइड गैमेट सपोर्ट मिलता है for a more natural transition of colors when switching frames. So, iska fayda guys aapko kaafi areas mein dekhne milta hai, which is not just restricted to consuming content on Netflix and YouTube, but even basic cheezon mein like clicking 10-bit images using the OnePlus 11's camera itself. Talking a little more about this panel, it is also important to note ye panel OnePlus ne Samsung ke saath in-depth collaboration mein banaya hai. As such, ये Samsung का exclusive customized display IC भी use करता है, जिससे आपको एक superior visual experience का promise मिलता है, guys. ये तो हो गई बात OnePlus 11 के display की capabilities और promises की. अब मैं आपको बताता हूँ ये real life और benchmarks में कैसा perform करता है. तो guys, in our time using the OnePlus 11 and testing its panel while playing games, watching movies, shows, and even reading e-books on it. We felt that this is a very good panel for all the above mentioned tasks. And then some more. Depending on the display profile of choice, OnePlus 11 pe visuals kaafi pop karte hain aur colors ekdum vibrant lagte hain. Viewing angles bhi bahut tagde hain iske, which ensures ki agar aapke saath koi baith ke is phone pe kuch movie wagaira dekh raha hai, to uska viewing experience bhi kaafi had tak acha hi rahega. While not the brightest, this panel is plenty bright for most tasks of daily use. Company का claim है कि ये OnePlus 11 का 10-bit panel can go up to 1300 nits of brightness. But it's important to note कि ये 1300 nits की rating is for 1% of the display window, which only kicks in when you're playing Dolby Vision or HDR 10 Plus mastered content on the phone. जैसे आप देख सकते हैं अपने screens पे, नॉर्मल यूज में फोन की ब्राइटनेस करीब 880 निट्स के आसपास मैक्स आउट होती है, विच स्टिल इंश्योर्स कि अलग लाइटिंग कंडीशंस में इंक्लूडिंग अंडर डायरेक्ट सनलाइट ये OnePlus 11 काफी इफेक्टिवली परफॉर्म करता है
और स्क्रीन विजिबिलिटी का कोई कंसर्न नहीं रहता। डेल्विंग अ लिटिल डीपर इनटू द डिस्प्ले टेस्टिंग ऑफ द डिवाइस, वी फाउंड मोर इंटरेस्टिंग स्टफ। यूजिंग कैलमैन अल्टीमेट पेयर्ड विद द स्पेक्ट्रा कैल C6 कलोरीमीटर, हमें पता चला कि इसकी डिस्प्ले जितना रियल लाइफ में इंप्रेसिव है उतना ही बेंचमार्क टेस्टिंग में भी अच्छी है। सेट टू द नेचुरल प्रोफाइल जो sRGB कलर स्पेस को टारगेट करता है, वी गॉट अ वेरी इंप्रेसिव एवरेज डेल्टा ई ऑफ 2.1 एंड मैक्स डेल्टा ई ऑफ 3.3। दिस वॉज वेरी मच इन लाइन विद व्हाट वी सॉ इन अ रियल लाइफ यूजेज ऑफ द डिवाइस, जहां कलर्स हमें काफी एक्यूरेट लगे इस प्रोफाइल में। गैमट कवरेज sRGB कलर स्पेस के लिए भी काफी तगड़ा था गाइज, विद द कैलमैन शोइंग द फोन्स डिस्प्ले कवरिंग द एंटायर कंटेनर एंड देन सम मोर। इवन फॉर द DCI P3 कलर स्पेस, जो कि गाइज इस फोन में सिनेमैटिक डिस्प्ले प्रोफाइल के नाम से हिडन है, हमें काफी अच्छे रिजल्ट्स मिले यहाँ पे। एवरेज डेल्टा ई वॉज 2.6 फॉर कलर वेरियंस, विद मैक्स डेल्टा ई शूटिंग अप अ लिटिल एट प्योर वाइट। गैमेट कवरेज यहाँ भी बहुत इंप्रेसिव था, विद द फोन्स डिस्प्ले ऑलमोस्ट कवरिंग द 100% ऑफ द P3 कंटेनर। इन टर्म्स ऑफ कंपेयरिंग दीज नंबर्स टू डिवाइसेस वी हैव टेस्टेड इन द पास्ट, ये टेस्टिंग नंबर्स काफी अच्छे हैं गाइज, मेकिंग द OnePlus 11 अ फोन विद वन ऑफ द मोस्ट कलर एक्यूरेट पैनल्स वी हैव टेस्टेड इन द रीसेंट पास्ट। सो जैसे मैंने आपको बताया, OnePlus 11 का डिस्प्ले काफी बढ़िया है फॉर एनीथिंग एंड एवरीथिंग दैट यू थ्रो एट इट। And proof of that is not just in what I'm telling you, but also benchmark testing के results जो आपने अभी थोड़ी देर पहले देखे। So guys, अगर आपको ऐसा phone चाहिए जिसपे content बहुत vibrant और color accurate दिखे, then your search ends here. OnePlus 11 के gorgeous 10-bit display has you covered. Now if you like this video, तो guys please don't forget to like and also share this video with your friends. And यार लगे हाथ also subscribe to our channel and hit the bell icon, so that हमारी सारी वीडियोस आपके पास जल्द से जल्द आ सके। With that, I'll sign off. See you guys in the next one.